मोटिवेशनल स्पीकर अपने ऑडियंस को बता रहा था, देखो अगर स्त्री से बात करनी है तो तमीज से करो, अगर पुरुष के साथ बात कर रहे हो तो थोड़े कॉन्फिडेंस से, थोड़े जुस्से से करो, बच्चे के साथ कोमलता से करो। तभी चमन ऑडियंस से खड़ा हुआ और बोला, सर मेरे क्वेश्चन का जवाब दीजिए। मोटिवेशनल स्पीकर ने बोला, हाँ बोलो। बोले, पत्नी के साथ कैसे बात करनी चाहिए वो बताओ। मोटिवेशनल स्पीकर ने बताया, छोड़ भाई, लेने के देने पड़ जाए, बात ही मत कर। मोटिवेशनल स्पीकर अपने ऑडियंस को बता रहा था, देखो अगर स्त्री से बात करनी है तो तमीज से करो, अगर पुरुष के साथ बात कर रहे हो तो थोड़े कॉन्फिडेंस से, थोड़े जुस्से से करो, बच्चे के साथ कोमलता से करो। तभी चमन ऑडियंस से खड़ा हुआ और बोला, सर मेरे क्वेश्चन का जवाब दीजिए। मोटिवेशनल स्पीकर ने बोला, हाँ बोलो। बोले, पत्नी के साथ कैसे बात करनी चाहिए वो बताओ। मोटिवेशनल स्पीकर ने बताया, छोड़ भाई, लेने के देने पड़ जाए, बात ही मत कर।